ओम शांति। बाबा की आज की वाणी बहुत ही मीठी अव्यक्त वाणी है। 20 दिसंबर 2020। ओम शांति। बाबा ने आज बहुत ही प्यारा टाइटल दिया है। बाबा ने कहा, स्नेह और सत्यता की अथॉरिटी का बैलेंस। स्नेह और सत्यता की अथॉरिटी का बैलेंस कैसे रखेंगे हम, इस पर बाबा ने बहुत मीठी वाणी चलाई है। तो चलिए हम सभी बाबा का आह्वान करते हैं। अपने मस्तक पर दृष्टि डालिए। दोनों भवों के बीच मेरी आत्मा का निवास स्थान। फील कीजिए आत्मा की लाइट। जैसे मन में कहा बाबा, आत्मा की लाइट चमकने लगी। चम चम करती हुई मेरी आत्मा का प्रकाश मेरे मस्तक में फैल रहा है। मेरे मस्तक से फिर मेरी दृष्टि में, मेरे नैनों में बाबा की याद का प्रकाश फैल गया। मेरे चेहरे पर धीरे धीरे मेरे पूरे शरीर में आत्मा अपना प्रकाश भर रही है। आत्मा की शक्ति, प्रेम, सुख, आनंद, ज्ञान, पवित्रता, इन सभी शक्तियों की किरणों से आत्मा भरती जा रही है। देखते देखते मेरा पूरा शरीर लाइट का सूक्ष्म आकारी रूप में परिणत हो गया। मैं आत्मा परमात्मा की याद में बैठी हूँ। जैसे जैसे मैं आत्मा सूक्ष्म होती जा रही हूँ, वैसे वैसे मैं बाबा के समीप आती जा रही हूँ। बाबा मेरे से 1 फीट की दूरी पर अपना प्रकाश लिए मुझ पर अपनी छत्र छाया डाले हुए हैं। और मैं आत्मा बाबा की याद से उनकी ये ज्ञान मुरली बड़े ही प्रेम से, शांत मन से धारणा स्वरूप बनने के लिए सुन रही हूँ। बाबा ने कहा, आज सत्य बाप, सत्य शिक्षक, सतगुरु अपनी सत्यता के शक्तिशाली सत्य बच्चों से मिलने आए हैं। सबसे बड़ी शक्ति व अथॉरिटी सत्यता की है। सत्य 2 अर्थ से कहा जाता है। एक है सत्य अर्थात सत्य, दूसरा सत्य अर्थात अविनाशी। तो आज अविनाशी पिता, शिक्षक, सतगुरु अपने अविनाशी शक्तिशाली सत्य बच्चों से मिलने आए हैं। दोनों अर्थ से सत्यता की शक्ति सबसे बड़ी है। पिता को सत्य कहते हैं। बाबा तो अनेक है, लेकिन सत्य बाप एक है। मतलब कहते हैं पिता तो सबके अनेक होते हैं, लेकिन सत्य पिता, शिव पिता तो एक ही है। सत्य को ही परमात्मा कहते हैं, अर्थात परमात्मा की विशेषता सत्य अर्थात सत्य है। आपका गीत भी है ना, भक्ति का गीत है ना, ईश्वर सत्य है, सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है। जागो उठ कर देखो, जीवन जो उजागर
शिवं सुन्दरम् सत्यं शिवं सुन्दरम् सत्यं शिवं सुंदरम। कितना प्यारा गीत है ना। दुनिया वाले कहते हैं ना, साथ साथ पिता परमात्मा के लिए सत्य चित आनंद स्वरूप भी तो कहते हैं। आत्माओं को सत्यचित आनंद कहते हैं। तो सत्य शब्द की महिमा बहुत गाई हुई है, और कभी भी कोई भी कार्य में अथॉरिटी से बोलते हो तो यही कहेंगे, मैं सच्चा हूँ इसीलिए अथॉरिटी से बोलता हूँ। मतलब जो सच्चे होते हैं वो एकदम अथॉरिटी से कहते हैं, मतलब एकदम क्या बोलते हैं, एकदम डंके की चोट पे कहते हैं कि मैं सत्य बोलता हूँ, मैं सच्चा हूँ। सत्य के लिए ही तो गायन है ना, सत्य की नाव डुलेगी लेकिन डूबेगी नहीं। आप लोग भी कहते हो ना, सच तो बिठो नच। जो सच्चा है वो सदा नाचता है, खुश रहता है। सच्चा अर्थात सत्यता की शक्ति वाला सदा नाचता रहेगा, कभी मुरझाएगा नहीं, उलझेगा नहीं, क्वेश्चंस में फंसेगा नहीं, कमजोर नहीं बनेगा, घबराएगा नहीं। सत्यता की शक्ति वाला सदा खुशी में नाचता रहेगा। अब हमें अपनी चेकिंग करनी कि क्या हम सदा खुशी में रहते हैं। सत्यता को सोने के समान कहते हैं और असत्य को मिट्टी के समान। भक्ति में भी जो परमात्मा की तरफ लगन लगाते हैं उन्हों को सत्संगी कहते हैं, सत्य का संग करने वाला। और लास्ट में जब आत्मा शरीर छोड़ती है तो भी कहते हैं ना, सत्य नाम संग है, मतलब राम नाम सत्य है कहते हैं ना। तो ये परमात्मा राम की बात है जो सदा सत्य है। त्रेता वाले राम जी का तो शरीर छूटा था, उनका जन्म भी हुआ था गर्भ के द्वारा। हाँ, तो वो नाम सत्य नहीं है। सत्य वो है जो शिव राम, परमात्मा राम, जो हर एक के मन को रमा दे, जो कभी भी न जन्म होता है जिनका, न कभी इनका शरीर छूटता है। वो अजर अमर अविनाशी, तो वो है हमारे परमात्मा राम। इसी को कहते हैं सत्यता की शक्ति। सत्यता कब हिलती नहीं, अचल रहती है, कभी वो शरीर नहीं छोड़ेगी ना। तो आज बाप दादा सभी बच्चों को देख रहे हैं, सत्य ज्ञान की सत्यता की अथॉरिटी कितनी धारण की है, बाबा पूछ रहे हैं। सत्य को जान लिया, ज्ञान को भी जान लिया, लेकिन धारणा कितनी करी है। सत्यता हर आत्मा को आकर्षित करती है, चाहे आज की दुनिया झूठ खंड है, सब झूठ है अर्थात सब में झूठ मिला हुआ, फिर भी सत्यता की शक्ति वाले विजयी बनते हैं। बहुत सुंदर, मतलब आज झूठ का साम्राज्य है, ये शरीर ही जब झूठ है तो झूठी झूठी दुनिया, झूठी माया, झूठी काया। लेकिन यहाँ पर भी झूठ में भी आप सत्यता की शक्ति वाले विजयी बनते हो। सत्यता की प्राप्ति खुशी और निर्भयता है। सत्यता से हम खुशी और निर्भय रहते हैं। सत्य बोलने वाला सदा निर्भय रहता, कभी भय नहीं खाएगा। जो सत्य नहीं होगा उनको जरूर भय लगेगा। तो आप अपनी सत्यता की शक्तिशाली श्रेष्ठ आत्माएं हो। सत्य ज्ञान, सत्य पिता, सत्य प्राप्ति, सत्य याद, सत्य गुण, सत्य शक्तियां सर्व प्राप्ति है, बाबा पूछ रहे हैं। तो इतनी अथॉरिटी का नशा रहता है। अथॉरिटी का अर्थ अभिमान नहीं है, बाबा यहाँ पे ये भी क्लियर कर रहे हैं। कई आत्माएं समझती कि हम तो सत्य हैं, हम तो सत्य पिता के संग हैं, हम तो सत्य ज्ञान सबको बताते हैं, लेकिन अभिमान से बताते हैं कि हमारे में बहुत कुछ है, हम तो आप लोगों से बहुत ऊपर हैं। नहीं, अभिमान नहीं। जो जितना सत्य को नजदीक जाएगा ना वो उतना ही विनम्र हो जाएगा। हाँ, फल जब पकता है तो क्या होता है, उसकी तीन तरह से रूप बदलता है। एक तो उसका रंग बदलता है, एक तो उसका स्वाद बदलता है, और एक बार नरम हो जाता है। कच्चा जितना रहेगा वो उतना ही कड़ा रहेगा, और रंग भी उसका बिल्कुल डिफरेंट। तो वही बात है, जब परिपक्व अवस्था होती है तो अभिमान का नाम निशान नहीं, किसी बात में नहीं। वाणी में स्नेह और नम्रता होगी, यही अथॉरिटी की निशानी है। जैसे आप लोग वृक्ष का दृष्टांत देते हो ना, हाँ, तो वही बात देखो बाबा ने आगे बोल दिया। वृक्ष में जब संपूर्ण फल की अथॉरिटी आती है तो वृक्ष झुक जाता है, अर्थात निर्माण बनने की सेवा करता है। और उसको पत्थर मारो लेकिन वो क्या देता है, वो फल देता है। इसी तरह से कोई आत्मा आपको ताने दे रही है, आपके लिए उल्टा सोच रही है, कलंक लगा रही है, आपको देखना नहीं चाहती है, आपको देख कर ही उसको कुछ याद आ जाता है, उस आत्मा को कोई हिसाब सामने आ जाता है, फिर भी आपको क्या करना है, आपको फल देना है। वाणी से वो आपका नहीं सुनेगा। तो आप
मन से दुआ दो, साकाश करो, योग का प्रयोग करो, तब वो आत्मा बदलेगी। ये है जैसे झूठ खंड के अंदर ब्रह्मा पिता सत्यता की अथॉरिटी का प्रत्यक्ष साकार रूप देखा ना आपने। बाबा ने बोला ब्रह्मा पिता, जो संस्था के फाउंडर लेख रहा दादा, परमात्मा ने उनका नाम रखा ब्रह्मा, तो उनके बारे में बाबा बोल रहे कि उन्होंने सत्यता की अथॉरिटी को प्रत्यक्ष रूप में दिखाया ना, आप लोगों के लिए रोल मॉडल बने ना। ऐसा नहीं कि ब्रह्मा पिता को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ा, बहुत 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 यज्ञ की कहानी है। इतने ज्यादा विघ्न आते थे उस वक्त कि कहने की बात नहीं, और बेगरी पाठ चलता था, क्योंकि ब्रह्मा पिता हीरो के व्यापारी थे, लेकिन उन्होंने अपना सब कुछ ट्रस्ट को दे दिया। हाँ, मतलब अपने फ्रेंड जो पार्टनर थे उनको कह दिया कि तुमको जो बनता है मुझे दे देना, तो उसने कितना दिया होगा। और फिर जो भी उनको मिला उन्होंने माता बहनों के नाम से ट्रस्ट खोल दिया, अपने हाथ एक पैसा नहीं रखा। तो धीरे धीरे इतनी आत्माएं बढ़ने लगी ना, और हाथ में पैसे नहीं, मतलब बहुत परेशानी में थे। एक बार की तो बात है, भोली दादी भंडारी की इंचार्ज थी, उन्होंने आकर बोला ब्रह्मा बाबा को कि यज्ञ में किचन में खाने को भंडार में कुछ भी नहीं है। फिर भी बाबा ने बोला कि श्री बाबा है ना, तुम चिंता मत करो, बिल्कुल मत घबराओ, 12 बजे के पहले कुछ न कुछ उपाय हो जाएगा। और फिर बाबा योग में बैठ गया। और सच बात है, 12 बजने के 5 मिनट पहले बेल बजता है, और जब दादी खोलने गई तो देखा कोई नहीं है वहां पे। एक लिफाफा पड़ा है मनी ऑर्डर, जिसमें 500 रुपये लगभग थे। उस वक्त में ये पैसे भी आज के 5,000 के बराबर। और फिर उनसे फुल सौदा लाया गया और उसको बनाया गया भोजन। तो ऐसी ऐसी स्थिति से इतनी सारी पूरे मतलब अनुभव के तो मोती बिखरे पड़े हैं, जिस वजह से ये संस्था आज इतना फल फूल रही है। लोगों को लगता है वो जो नए हैं कि अरे बहुत नाम है, ये है वो है, लेकिन नहीं, किस तरह से इसको ब्रह्मा बाबा ने और मम्मा ने इसको बिठाया है। आज हम लोगों के लिए तो मतलब कुछ एफर्ट नहीं करना पड़ा, मतलब लग रहा है जैसे कि सामने 56 भोग की थाली है हमारे लिए, सब कुछ परोसा हुआ हमको मिला है। वो भी हम हाथ से उठाकर खाने में भी हम आगे पीछे हो जाते हैं, ऊपर नीचे होते हैं, मन की स्थिति हलचल में आती है। इसीलिए बाबा पूछ रहे हैं कि तुमने साकार में ब्रह्मा बाबा को देखा है ना मॉडल। उनके अथॉरिटी के बोल कभी भी अहंकार की भाषण नहीं देते थे। मुरली सुनते हो तो कितनी अथॉरिटी के बोल, लेकिन अभिमान की नहीं। अथॉरिटी है, अधिकार है, लेकिन अभिमान नहीं। स्नेह के बोल होते थे, स्नेह समाया हुआ, निरहंकारिता। सिर्फ प्यारे नहीं लेकिन प्रभावशाली आपके बोल होंगे। तो फॉलो फादर है ना, सेवा में व कर्म में फॉलो ब्रह्मा पिता, क्योंकि साकारी दुनिया में वही तो हमारे लिए एग्जाम्पल बने। सिंपल रहकर भी हमारे लिए सैंपल, कितनी बड़ी बात है ना। फिर बाबा आगे बोल रहे हैं, धरनी बनाने के लिए स्थापना से लेकर अब तक 50 वर्ष पूरे हो गए। पर उस समय की बात है जबकि मुरली है, अभी तो लगभग 84 वर्ष हो रहे हैं। तो हम लास्ट सो फास्ट, फास्ट सो फर्स्ट, तो समय में भी फास्ट तो फर्स्ट होंगे ना, मतलब समय में भी फास्ट। बट ऐसा नहीं सोचना है कि समय तो आ रहा है, बीती जाएगा, हो जाएगा, कर लेंगे, नहीं। समय को समझो कि गाय है। हाँ, तो गाय की पूंछ पकड़ के रहोगे तो गाय तो आगे निकल जाएगी। तो क्या करना है, आगे से बढ़ के उसके सिंगों से पकड़ना है, एकदम सामने उसके आगे चले जाना, समय के आगे जाना है, क्योंकि हम समय को लाने वाले हैं नई दुनिया की। कितनी बड़ी बात है ना। फिर बाबा बोल रहे आत्मा की इच्छा देखो, नब्ज देखो, धरनी बनाओ, लेकिन अंदर सत्यता के निर्भयता की शक्ति जरूर हो। लोग क्या कहेंगे, यह भय न हो, निर्भय बन धरनी भल बनाओ। कई बच्चे समझते हैं यह ज्ञान तो नया है, कई लोग समझ ही नहीं सकेंगे। मतलब हर एक के अपने अपने मन के विचार है, कई समझते कि नहीं ये तो नहीं समझ पाएंगे, तो ये समझेंगे। तो ये बाबा बोले ना कि सबकी नब्ज देखो, धरनी बनाओ, मन की धरनी को पावरफुल करो, मन से उनको विश्वास दिलाओ। आपके बोल इतने सच्चे और अथॉरिटी वाले हो ना कि उनको आपके प्रभाव से वो प्रभावित हो जाए, है ना। तो अब तक जो किया वह ठीक था, करना ही था, आवश्यक था, क्योंकि धरनी बनानी थी ना। लेकिन कब तक धरनी बनाएंगे, और कितना समय चाहिए। दवाई भी दी जाती है ना, दवा का भी कोर्स होता है ना। कितनी सुंदर रीति वह बता रहे ना, जब तक बताया, सिखाया, अब तो उनको
चलने की बारी है। यदि अभी भी वो नहीं चल रहे हैं, इसका अर्थ है कि वो लोग दैवी कुल के नहीं होंगे। इसीलिए बाबा हर दिल शिकस्ती समय बचा रहे हैं। मतलब हारना नहीं है कि ये तो नहीं चलते, नहीं सुनते, है ना। तो वही बोल रहे, आपने दवा दी, कोर्स पूरा कर दिया, उसके बाद उनका पाठ, उनका भाग्य। फिर बाबा बोलते परखने की शक्ति भी चाहिए, आत्माओं को परखने की भी शक्ति चाहिए। और कई आत्माओं को परखने की शक्ति उनकी इतनी 100% एकदम परफेक्ट है, जो दाद देनी पड़ती है। मतलब इतनी अच्छी रीति आत्माओं को पहचानती है, और ऐसी बच्ची सेवा में बहुत आगे जा सकती है। फिर बाबा आगे बोल रहे, आजकल के जमाने के हिसाब से भी नवीनता का महत्व है। फिर बल कोई उल्टा भी नया फैशन निकालते तो भी फॉलो कर लेते। सही बात है, आज तो फैशन वर्ल्ड, मतलब इतना ज्यादा फैशन भी चल निकला है कि लोग उसको भी फॉलो करते हैं। पहले आर्ट देखो कितना बढ़िया था, आजकल का आर्ट तो देखो, उनके आगे जैसे लकीर लगेगी। मतलब पहले का आर्ट जो था, आजकल की आर्ट, लेकिन लोगों को मॉडर्न आर्ट पसंद है। मतलब बाबा कह रहे कि किस तरह से लोगों की सोच बदल रही है। हाँ, नवीनता चाहिए, लेकिन नवीनता में भी एक सच्चाई होनी चाहिए, एक आपको इम्प्रेस करने वाली। मतलब उसमें कुछ आपका भला छिपा हो, कुछ ऐसी बातें हो ना जो आपको एकदम अंदर से नया कर दे, आपका अंदर का सारा पुरानापन निकाल दे। जैसे एक बार की बात है, एक सन्यासी था, वो सफर पे था, निकला हुआ था, पैदल की यात्रा कर रहा था। अचानक उसने उसको प्यास लगी, तो कुएं के पास गया, तो पानी पिया, तो उसको नींद आ गई। तो वहीं पे एक ईंटा लेकर के अपने सर के नीचे रखा और सो गया वो। उधर कुछ गांव की परिहारने लोग आई, दो चार औरतें। तो उनमें से एक बोली कि देखो ये साधु को देखो, मतलब सन्यास छोड़ दिया, मतलब सन्यास धारण कर लिया, घर बार छोड़ दिया, लेकिन देखो अभी तक तकिए का मोह नहीं गया है, ईंटा को तकिया बना के रख लिया। तो साधु मतलब लेटा हुआ था, उसने ये बात सुनी, तो उसने क्या किया, ईंटा को फेंक दिया और वैसे ही लेट गया। तो दूसरी औरत आई, तो कह रही है कि सो ये इसका अभी तक, मतलब इसको देखो कितनी देर से सोया हुआ है, इसका नींद से मोह ही नहीं गया। तो फिर वो उठ के बैठ गया। मतलब कहने का बात है कि आप, यदि आपकी दृष्टि में सच नहीं समाया है, तो आप कुछ भी आपको दिखेगा ना, तो आप उसके बारे में कुछ अलग ही सोचोगे। हम्म? तो देखो दोनों का इसमें बात है। वो बनिहारनी लोग तो अपने मन की भाव बोल रही थी, वो तो सन्यास नहीं की थी, वो तो भक्ति में भी नहीं थी, वो तो अपना दिन का अपने रूटीन में थी। लेकिन वो साधु, वो किस तरह से उन लोगों की बातों से वो प्रभावित हो रहा था। हाँ, वो किस तरह से वो जैसे करते वो करता गया। तो वही बात है कि हम अगर सत्य हैं, हम सही हैं, तो कोई कुछ भी बोले, हमें उसके आकर्षण में नहीं आना है। हमें समझना है कि हम सही हैं। यदि हम सही हैं, मैं सही राह पर हूँ, तो फिर मुझे किसी से कोई भय नहीं खाना है। तो यही बाबा कह रहे कि भयभीत नहीं होना है। मतलब किसी ने कुछ बोला और हम फिर उधर ही बह निकले, तो ये नहीं करना है। फिर आगे बोल रहे बाबा, बाबा खुश है कि मेहनत से सेवा करते करते इतनी वृद्धि को प्राप्त किया है और करते भी रहेंगे, चाहे देश है चाहे विदेश में। जिस तरह से सेवाएं आगे बढ़ रही है, ये बाबा कह रहे हैं कि मेहनत से आप सेवा कर रहे हो तो बढ़ते ही चलोगे। तो अब तक जो रिजल्ट रही सेवा की विधि, ब्राह्मणों की वृद्धि रही, वो बहुत अच्छा है। क्योंकि पहले बीज को गुप्त रखा, यह भी आवश्यक है। क्योंकि पहले बीज को गुप्त रखना होता है, बाहर रखने से फल नहीं देगा। ये भी सही बात है। इसलिए बाबा कहते हैं गुप्त रीति से सेवा करो। क्योंकि बीज को जमीन के अंदर, कितने अंदर गाड़ देते हैं ना, गुप्त रखते हैं ना, तभी तो उसका फल निकलता है। बीज बाहर होगा तो फल निकलेगा ही नहीं। इसीलिए कुछ भी करो तो बिल्कुल वर्णन नहीं, चर्चा नहीं, है ना। तो ये बाबा कह रहे हैं, मतलब गुप्त रीति से सेवा करो। फिर आगे बोल रहे बाबा, ऐसे भी नहीं कि सीधा जाकर भाषण करना शुरू कर दो। पहले सत्यता की शक्ति की भास न दिलाओ, मतलब आत्माओं को पहले सत्यता की शक्ति की परख दिलाओ, मतलब उनको यकीन दिलाओ। हम एक हैं, हम एक के हैं। ये कितनी बड़ी बात है, कितना सुंदर हमारा स्लोगन है कि हम एक हैं और हम एक के हैं। मतलब हम सभी एक पिता परमात्मा के बच्चे हैं। यह बाबा कह रहे कि सबको बताओ। फिर है आगे बोल रहे बाबा, सर्व सत्यता की अथॉरिटी वाली श्रेष्ठ आत्माओं को
नवीनता और महानता को प्रत्यक्ष करने वाले सच्चे सेवाधारी बच्चों को, सर्वस्नेह और अथॉरिटी के बैलेंस रखने वाले, हर कदम में पिता द्वारा ब्लेसिंग लेने के अधिकारी श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम बच्चों की भी प्यारे शिव पिता को ऐसा बनाने वाले दिल से याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा वरदान दिया बाबा ने। चलिए हम सभी आराम से बाबा से वरदान लेते हैं। मन के मौन से सेवा की नई इन्वेंशन निकालने वाले सिद्धि स्वरूप भव। मन के मौन से सेवा की नई इन्वेंशन निकालने वाले सिद्धि स्वरूप भव। जैसे पहले पहले मौन व्रत रखा था तो सब फ्री हो गए थे, टाइम बच गया था, ऐसे अब मन का मौन रखो जिससे वैर संकल्प आवे ही नहीं। मौन व्रत दुनिया में भी लोग करते हैं, तो वो होता है मुख का मौन। कभी कभी ऐसा होता है मुख से तो नहीं बोलते लेकिन मन से बराबर बोलते रहते हैं, तो ये नहीं करना। बाबा कहते हैं मन का मौन रखो, मुख से तो काम के लायक तो बोलना ही है, घर परिवार में है तो बोलो लेकिन व्यर्थ नहीं बोलो, मन में व्यर्थ संकल्प न चलाओ। यह है मन का मौन, तो इससे समय बच जाएगा। इस मन के मौन से सेवा की नई इन्वेंशन निकलेगी तो साधना कम और सिद्धि ज्यादा होगी। जैसे साइंस के साधन सेकंड में विधि को प्राप्त कराते हैं ना, वैसे ही साइलेंस के साधन द्वारा सेकंड में विधि और सिद्धि प्राप्त होगी। पापा कैसे साइंस के साधन सेकंड में हम स्विच ऑन करते लाइट जल जाता ना सेकंड। इसी तो बाबा कहते हैं कि साइलेंस का साधन अपनाओ, अपने साइलेंस की शक्ति को यूज करो, स्मृति का स्विच ऑन करो और सेकंड में विधि से सिद्धि प्राप्त करो। स्लोगन, जो स्वयं समर्पित स्थिति में रहते हैं सर्व का सहयोग भी उनके आगे समर्पित होता है। बहुत सुंदर। जो स्वयं समर्पित अर्थात ईश्वर के सामने अर्पित, अपने मन वचन कर्म से वह ईश्वरीय नियम व मर्यादाओं में सेवा में तत्पर रहते हैं। जब कभी भी किसी का फोन आता है, किसी के देखते प्रॉब्लम में, तो कितना भी समय ना भी रहे लेकिन फिर भी 2 लाइन भी उनको जरूर बता देंगे, सुना देंगे ताकि उनका कल्याण हो। तो सदा उनके मन में यही भाव होता है कि बाबा के सभी बच्चे, वही बात है ना, हम एक हैं, हम एक के हैं। तो बस इसी भाव से समर्पित रहते हैं ईश्वर प्रति, तो उन्हें सर्व का सहयोग भी मिलता है, सभी उनके आगे समर्पित हो जाते हैं। तो आज विशेष सूचना है, मास का तीसरा रविवार है। सभी तपस्वी भाई बहने शाम 6:30 से 7:30 बजे विशेष योगाभ्यास का समय निकालेंगे, क्योंकि इंटरनेशनल योग डे है। संडे हर तीसरा रविवार को होता है, तो हम लोग सभी बहुत प्यार से इसे मिस नहीं करेंगे और संगठित रूप से योग करके पूरे विश्व को प्रकाश देंगे, प्रकृति को और उन सभी आत्माओं को जो बहुत दुख में है, तनाव में है, चिंता में है, रोगग्रस्त है, सभी के कल्याण के लिए हम वापस से योग करेंगे। ओम शांति। शुक्र मीठे बाबा, वो बाबा के प्यारे प्यारे बच्चे। थैंक यू बाबा। ऑल इज वेल ऑलवेज। ओम शांति।